हेलो गाइस, आजकल हमारे माताएं और भाई को बहुत ज़्यादा सर्दी खांसी जुकाम और बच्चों में सीने में जकड़ी हुई बलगम, नज़ला, नाक बंद होना, निमोनिया, इन सभी समस्याओं से परेशान हैं। और वो ऐसे में बहुत महंगी से महंगी एंटीबायोटिक दवा और सिट्राजिन दवा खाकर उन्हें लाख रुपये फूँक दिए, परंतु कोई आराम नहीं मिला। तो मैं आज ही उन्हें एक आयुर्वेदिक घरेलू नुस्खा जो उनकी घरेलू दवा उनकी किचन में मौजूद है, यानी हॉस्पिटल घर में खुला हुआ है। आपको करना क्या है, आपके लिए 50 ग्राम मधुमक्खी का शहद लेना है। उसमें आपको 10 ग्राम काला नमक और एक नींबू का रस, उनको अच्छी तरह फेंट कर आप एक कांच की डिब्बी में रख लें और आधा चम्मच आपको दिन में 1 से 2 बार आप लें, तो ये आपकी सभी समस्याओं को मल द्वारा बाहर निकालने का काम करेगा। और एक ज़रूरी बात, आपको इसके लेने के 1 घंटे बाद आपको कुछ खाना पीना नहीं है। तो जो भी मेरी माताएं बहनें इस वीडियो को देखें तो तुरंत इस वीडियो को अपने आस पड़ोस की माताओं और भाइयों को सूचित करने का कार्य करें, जिससे वो देखें।